हेलो दोस्तों, गुड आफ्टरनून। कैसे हो आप सब? आई होप सब ठीक होंगे। हम भी ठीक है, स्वस्थ है, मस्त है। उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज की ब्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है 12 साढ़े 12 बजे से। और आज रात को ना मैं बिल्कुल भी सो नहीं पाई। अभी अभियांश को ना बहुत खांसी हुई थी रात को, पता नहीं इसको। आजकल मौसम बहुत चेंज हो रहा है ना, तो उसकी वजह से अभियांश को बहुत खांसी हो रही है, जिसकी वजह से सो नहीं पाई मैं रात को, और अभियांश भी नहीं सो पाया। अभी तो उठ गया है सो के, अभी तक सोया था ये, लेकिन मेरी तो नींद अधूरी है अभी। तो दोस्तों, अभियांश को जैसे कि मैंने दूध वगैरह पिला ही दिया है, तो अब मैंने इसको ना दवाई वगैरह भी खिलानी है अभी खांसी की। अभी मैं इसको दवाई खिलाऊंगी। और बाकी गर्मी तो बहुत हो रही है हरिद्वार में, बाहर का मौसम भी तो मैं आप दोस्तों मैं बाहर का मौसम दिखा देती हूँ आपको। आज बहुत धूप हो रही है, अब तो लगता है बारिश होने के ना ही चांस है, क्योंकि सितंबर आ गया है। और बाहर का नज़ारा कुछ ऐसा है आज का, बहुत धूप हो रही है। अभियांश को भी मैंने अपनी गोदी में लेके आ रखी हूँ बाहर। इसको बाहर बहुत घूमने की लगी रहती है, मेरे को बाहर घुमा बाहर घुमा बाहर घुमा। लेकिन बाहर बहुत धूप हो रही है, गर्मी हो रही है। थोड़ा सा मैं इसको बाहर लेके आई बालकोनी में, थोड़ा इसको बाहर का नज़ारा दिखा देती हूँ। वो देख डॉगू, डॉगू देखो, डॉगू देखो। डॉगू कहाँ है? कहाँ है डॉगू? चिड़िया उड़ रही, चिड़िया चिड़िया। चिड़िया देखने का इसे बहुत शौक है। चले अब अंदर चले, अंदर चले। ठीक है, अंदर चलते, ठीक है। अभियांश ना फिर बाहर जाने की कोशिश कर रहा है। आज अभी दवाई खाएगा। अब मैं इसके लिए लेती हूँ ऊपर से दवाई। मैं इसको ना थोड़ा सा दवाई खिला देती हूँ। इसको खांसी बहुत हो रही है सुबह से, अभी एक भी टाइम इसको दवाई नहीं दी मैंने। इसको दवाई खिला देती हूँ मैं। तो भाई मैंने अभी की दवाई तो दे ली है, आस्था काइंड एलएस, जो भी छोटे बच्चों को दी जाती है। और मैं दूंगी इसको, जो कि मैं 2 टाइम पिलाती हूँ इसको। बच्चों के लिए अच्छी दवाई रहती है खांसी की। आस्था काइंड एलएस नंबर 1 दवाई है, जो कि बच्चों को दी जाती है खांसी के लिए। मैं इसको 2 टाइम पिलाती हूँ ये दवाई। देखना है कैसे ड्रामा करता है पिलाने के लिए। तो अभी अभियांश को मैंने लिटा दिया है, इसकी दवाई किसी इसके पास दे दी है। अब देखना है कैसे ड्रामा करता है दवाई खाने के लिए। अभी ऊपर पंखा कैसे चलता मम्मा? इसके नीचे से मैं तकिया हटा देती हूँ, नहीं तो ये मुंह से बाहर निकाल देगा सारी दवा। अभी ऊपर पंखा कैसे चलता है? कैसे चलता है मम्मा? कैसे चलता है ऊपर पंखा? ऊपर पंखा चलता है, नीचे अभी। टाप से मैंने इसके मुंह में डाल दी है नहीं तो ये गिरा देता है पूरी तरह से। बस ये काम हो गया मेरा फिनिश। तो अभियांश को मैंने दवाई तो खिलाई दी है, बड़ी मुश्किल से इसको खिलानी पड़ती है दवाई। अब देखते हैं कितना असर होता है शाम तक। तो गाइस अब मैं ना अभियांश के सिर पे ना थोड़ा, क्योंकि इसको सुबह नहलाया था तो तेल नहीं लगाया था इसके सर पे, तो अब इसके सर पे मैं बाल रूखे रूखे हो रखे हैं, थोड़ा ऑयल लगा देती हूँ इसके सर पे। क्योंकि इसके बाल ना बहुत रूखे हो रखे हैं। ऑयल नहीं लगाना सर पे, ऑयल नहीं लगाना सर पे आपके, ऑयल नहीं लगाना सर पे आपके। ये सुंदर सुंदर बनना है ना मेरे बच्चे को, सुंदर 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 सुंदर। तो गाइस अभियांश ना रोने लगा, देखो रोने लग गया है। अभियांश ने कर दी पोटी, रोने लग गया। मम्मा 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 रोने लग, कैसे रो रहे हैं आप? तो आज का ब्लॉग मैं यहीं पे खत्म करती हूँ, मिलती हूँ कल आप लोगों से अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर। आप लोग भी अपना ध्यान रखिएगा, बाय। चलो चलो चलो।